हेलो एवरीवन। मैं देहरादून से हूँ और मेरी डॉटर 3.5 इयर्स की है। डॉक्टर शेषाद्री से मेरी डॉटर का ऑनलाइन ट्रीटमेंट चल रहा है। उसको बहुत ज़्यादा कोल्ड की प्रॉब्लम थी। एवरी 7 डे 10 डे उसको कोल्ड शुरू हो जाता था। तो डॉक्टर शेषाद्री से ऑनलाइन कंसल्टेशन के बाद उसको मेडिसिन्स दी और अप्रैल में उसको मेडिसिन्स देनी शुरू करी थी। 22 डेज़ की मेडिसिन्स दी। फिर जब मेडिसिन्स का कोर्स कंप्लीट हो गया उसके बाद से लेकर आज तक मेरी डॉटर को टचवुड अभी तक कोल्ड नहीं हुआ है। तो मेरी बेटी का ट्रीटमेंट हमेशा डॉक्टर शेषाद्री से ही चलता है और डॉक्टर शेषाद्री हमेशा पॉजिटिव रिस्पांस देती हैं। वो जस्ट अ फ़ोन कॉल, जस्ट अ मैसेज अवे होती हैं। तो मैं डॉक्टर शेषाद्री को थैंक यू बोलना चाहूँगी क्योंकि अपनी बेटी को ठीक देख के हर माँ का दिल खुश हो जाता है। थैंक यू डॉक्टर शेषाद्री।